शून्य प्रहर। श्री असदुद्दीन ओवैसी जी। सर, सर आई वांट टू ब्रिंग टू द नोटिस ऑगस्ट हाउस एन इम्पॉर्टेंट इश्यू सर, दैट मेनी चिल्ड्रन हैव डाइड बाय कंज्यूमिंग द कॉफ सिरप कॉल्ड कॉफ सेट विच कंटेन्स अ डेडली केमिकल कॉल्ड डाइथिलीन ग्लाइकॉल। सर, a few years ago in Ramnagar village in Jammu, dozen children also died by consuming this diethylene glycol laden tonic called Cold Best. Both these were manufactured by Digital Vision. Sir, publicly data shows that these medicines fail to qualify quality standards. We have the Drug and Cosmetics Act 1940 which treats such serious offense. What I demand from the government, sir, is that the regulatory response to Digital Vision's offences weren't unique to the company, but were symptoms of a larger systemic problem. The Indian state and central drug regulators today balk at prosecuting manufacturers of substandard drugs. The Drug Consultative Committee and advisory body to state regulators have issued a controversial guideline that prosecuting every case of substandard drugs would lead to the harassment of manufacturers. This should be immediately withdrawn. And strict implementation of good manufacturing practices as envisaged by the Drug and Cosmetics Act should be implemented. This is a very important issue, sir. Many children are drinking this cough syrup and they are dying, and there is no control by the government on such sale of substandard drugs, sir. Thank you, sir. Thank you. Dr. Sujay Vikhe Patilji. Thank you, sir, for giving me an opportunity to speak during the zero hour. So I have been raising the issue of water supply in Ahmednagar Cantonment Board for the past 2 years, but no progress has been made regarding the same. Recently, the Ahmednagar Cantonment Board has increased the water charges from 2,000 rupees per annum to 2,400 rupees per annum, whereas all the other cantonment boards adjacent to this Ahmednagar Cantonment Board has a water charge of 2,000 rupees per annum. So the residents of this area are already suffering due to inconsistent water supply, and they receive water supply for only 12 to 15 days, and that too it is irregular. Also, due to COVID pandemic, this particular water rise will create a huge economic impact in life of those residents. So my request through you, sir, is to the Ministry of Defence to roll back this rise in the water charges. And also, I would also like to make a special mention through you, sir, to the Ministry of Housing and Urban Affairs to expedite the completion of phase 2 of Amrut Yojana undertaken by the Ahmednagar Municipal Corporation, due to which the facilitation of water supply to the residents of Ahmednagar as well as the cantonment board would be much easier. Thank you, sir. Satyadev Pachauri ji. Maniv Sabhapati Mahodaya, मैं आपके माध्यम से माननीय स्वास्थ्य मंत्री जी का ध्यान स्वास्थ्य सुरक्षा योजना के अंतर्गत कानपुर नगर में स्वास्थ्य सेवाओं के उन्नयन के लिए एक अखिल भारतीय आयुर्वेदिक संस्थान कानपुर में खोले जाने के संबंध में आकर्षित करना चाहता हूं। माननीय सभापति महोदय, जैसा कि विदित है कि कानपुर एक औद्योगिक शहर है, प्राचीन शहर है, जिसकी आबादी 45 लाख से ऊपर है, और यहाँ कानपुर से चारों ओर कनेक्टिविटी है, चाहे वो आगरा हो, चाहे इलाहाबाद हो, चाहे वो बनारस हो, चाहे वो लखनऊ हो, अलीगढ़ हो, झांसी हो, और इसके अलावा कानपुर 10 स्मार्ट शहरों में 8वें नंबर पर है। माननीय अध्यक्ष महोदय, जो वर्तमान में परिस्थितियां हैं, वहां पर केवल कानपुर के लोगों का ये उपचार की आवश्यकता नहीं होती, जो बुंदेलखंड क्षेत्र है, उपेक्षित क्षेत्र है, जहां उपचार के अच्छे व्यवस्था नहीं है, वहां के लोग भी कानपुर में उपचार के लिए आते हैं। इसलिए जब भार बढ़ता है तो फिर कानपुर और संजय गांधी हॉस्पिटल दो ही स्थान रहते हैं जहां पर जाएं, और भीड़ होने के कारण उनको महीना प्रतीक्षा सूची में रहना पड़ता है। कभी कभी तो ऐसा होता है कि मरीज आया, मरीज ऊपर चला गया, इलाज ही नहीं हो पाता। इसलिए माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से
माननीय मंत्री जी को निवेदन करना चाहता हूं कि कानपुर की परिस्थितियों को देखते हुए वहां पर एक श्री आयुर्वेदिक संस्थान खोलने के लिए कृपा करें। श्री गुरुमूर्ति जी आप प्लीज। ऑनरेबल चेयरमैन सर, थैंक यू सर। सर, द मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट इज रनिंग टू स्कूल्स एट कलचेडु एंड तलपूर विलेजेस एट वेंकटगिरी कॉन्स्टिट्यूएंसी नेल्लूर डिस्ट्रिक्ट आंध्र प्रदेश सर। सर, कलचेडु विलेज इज पॉपुलर फॉर मैका माइंस फॉर द वेलबींग ऑफ लेबरर्स वर्किंग इन मैका माइंस। मिनिस्ट्री ऑफ माइंस एंड लेबर वेलफेयर स्टार्टेड ए प्राइमरी स्कूल एंड हाई स्कूल इन 1950 सर। दिस मैका वर्कर्स ए प्राइमरी हेल्थ सेंटर विथ 50 बेडेड एंड 30 बेडेड टीबी हॉस्पिटल वॉज एस्टेब्लिश्ड इन 1955 सर। द हॉस्पिटल वॉज क्लोज इन 2003। At present, school infrastructure is dilapidated condition, lack of faculty and facilities, sir. Altogether, 150 children are studying in the school, sir. I request you through you, sir, the Honorable Minister of Labour and Employment to kindly take necessary action for all-round development in these MMLOW schools and Kalchedu and Talpur villages, Nellore district, Andhra Pradesh, sir. Thank you, sir. Shri Fazlur Rahman ji. माननीय उपसभापति महोदया, आपका शुक्रिया। मैं उत्तर प्रदेश के वन गुजर और टोंगिया गांव के बारे में, खास तौर से जिला सहारनपुर के वन गुजरों के बारे में बताना चाहता हूं कि भारतीय संसद ने 16 साल पहले 15 दिसंबर 2006 को ऐतिहासिक कानून अनुसूचित जनजाति और अन्य परंपरागत वन निवासी बनाया था। उत्तर प्रदेश जनपद सहारनपुर के शिवालिक तलहटी वन क्षेत्र में 3000 की संख्या में टोंगिया आबादी और 4000 परिवार की आबादी वन गुजर समुदाय की है जो जंगल में रहते हैं। टोंगिया गांव और वन गुजर समुदाय को वन अधिकार कानून 2006 के तहत पहली बार मान्यता तो मिली, लेकिन 16 साल बाद भी वन गुजरों को अभी तक उनके अधिकार नहीं मिले हैं, बल्कि उन्हें लगातार विस्थापित करने और जंगल को छोड़ने की धमकी दी जाती रही है। जबकि अनुसूचित जनजाति और अन्य परंपरागत वन निवासी कानून 2006 के तहत उनको जोर जबरदस्ती जंगल से नहीं निकाला जा सकता। वन गुजर समुदाय के सैकड़ों वर्षों से जंगल में रहता है और ये समुदाय आप क्या चाहते हैं वो बताइए। जानवरों की जी, जानवरों को पालने का काम करता है। यदि इन्हें यहाँ से निकाल कर कहीं और जगह पुनर्वास किया जाता है तो सरकार के पास इतनी बड़ी चारागाह नहीं है कि वो अपना सैकड़ों जानवरों को खाना खिला सके। इसलिए इनको जंगल में रहने का अधिकार मिलना ही चाहिए। मान्यवर, मेरी सरकार से मांग है कि जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश की तरह उत्तर प्रदेश में भी वन गुजरों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा मिलना चाहिए। अनुसूचित जनजाति और अन्य परंपरागत वन निवासी कानून 2006 के तहत उनको कम्युनिटी राइट सर्टिफिकेट मिलना चाहिए। मान्यवर, एक मिनट के लिए। मान्यवर, आए दिन विभाग और पुलिस के अधिकारी इन पर अत्याचार करते रहते हैं। वन विभाग से वालों से दूध घी मक्खन लेने का भी काम करते हैं, तो ये उन लोगों तक ये बात पहुंचनी चाहिए कि इनका अधिकार जंगल श्री में प्रद्युत रहने का बार्दोलोई है। जी मान्यवर, प्रशांत प्लीज, बस आखिरी बात। मान्यवर, प्रशासन की पुलिस और विभाग को अनुसूचित वन निवासी 2006 के बारे में जागरूक किया जाना अनिवार्य है। सभापति जी, अधिकारों का हनन, मैं आपके जरिए भारत सरकार की मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज और मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर एंड फार्मर्स वेलफेयर और खास करके प्रधानमंत्री जी का दृष्टि आकर्षण करना चाहता हूं। सर, अगस्त 2021 द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डिक्लेयर्ड द नेशनल मिशन ऑन एडिबल ऑयल्स एंड द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया वॉन्ट्स टू मेक the Northeast as an oil palm hub. Sir, subsequently, in December 2021, more than 100 scientists, ecologists,
conservationists from across the country wrote a joint letter to the Honorable Prime Minister cautioning him that the biodiversity, the rich forest cover and the rich ecology that you know the Northeast is harboring that forest cover, but this will be an ecological disaster if such a palm oil cultivation is taken up as per the government plan. And also, the scientists have brought it out. They recommended that agricultural lands be tapped before expanding into biodiverse areas such as the northeastern region and Andamans and Nicobar. And they also pointed out, as per the UN's Food and Agriculture Organization, FAO's data shows that India still has 38.8 million hectares of climatically suitable land open for cultivation of palm oil. So government of India shouldn't make the Northeast as an oil palm hub, because this is the only remnants of the rainforest and ecology that we have. Thank you. Juhar au dhanyabad mohoday. Bharat barsare samalpuri kosali bhasha gute prachina puratan bhasha mohoday. 1.5 crore ru beshi lok jen mane Odisha, Chhattisgarh, Jharkhand au Bharat barsara bibhinna jagare rahuchan mohoday, se mane samalpuri bhasha kahisan. या गुटे इटा गुटे प्राचीन भाषा वैज्ञानिक भाषा है जेन भाषार निजस्व व्याकरण अच्छे निजस्व शब्दावली अच्छे निजस्व स्वतंत्र साहित्य अच्छे महोदय इतार सांगे सांगे रामायण महाभारत श्रीमद भागवत गीता और धार्मिक ग्रंथ माने भी समलपुरी भाषार अनुवाद हो सारी इ भाषा संस्कृत भाषार बहुत पाखर भाषा है निकटतर भाषा है महोदय यार यार निजस्व वाद्य अच्छे निजस्व गीत अच्छे निजस्व नाच अच्छे निजस्व संगीत अच्छे निजस्व ड्रामा आदि अच्छे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नेतृत्व में महोदय भारत सरकार समलपुरी साहित्यिक श्री हलधर नायक आ समलपुरी गायक श्री जितेन्द्र हरिपाल के पद्मश्री प्रदान करिछन इटा परोक्षर समलपुरी भाषार स्वीकृति आए महोदय बहुत बार आम भाषार स्वीकृति आ संविधान अष्टम अध्याय इटा के अंतर्भुक्त करवा लगी दाबी कर आसुचु आपणकर माध्यम महोदय मुई भारत सरकार गृहमंत्री सामने दावी करूचे समलपुरी भाषा के समलपुरी संविधान अष्टम अध्याय जगह दोन इटा मोर दावी है महोदय धन्यवाद महोदय सभापति महोदय मैं सदन का ध्यान सहारा इंडिया चिटफंड कंपनी द्वारा लोगों के उनके निवेशकों के भुगतान में देरी की ओर आकृष्ट कराना चाहती हूँ महोदय मैं शिवहर राज्य के मैं बिहार राज्य के राज्य से आती हूं और मेरे संसदीय क्षेत्र में शिवहर सीतामढ़ी और पूर्वी चंपारण जिले सहित बिहार के लाखों लोगों ने सहारा इंडिया चिटफंड कंपनी की विभिन्न बचत योजनाओं में अपना पैसा जमा कर रखा है लेकिन मैच्योरिटी की अवधि पूरी होने के बावजूद पिछले कई वर्षों से उनका भुगतान नहीं हो रहा तथा वे अपने मेहनत मजदूरी से जमा किए गए राशि भुगतान के लिए दर दर भटकने को विवश हो रहे हैं सहारा इंडिया रोज वैली जैसी कई जैसी ऐसी चिट फंड कंपनियां हैं जिनमें गरीब लोगों का पैसा जमा है परंतु उनका भुगतान नहीं हो रहा है महोदय सहारा इंडिया का लगभग 24,000 करोड़ रुपए सेबी में जमा है माननीय सुप्रीम कोर्ट ने वर्ष 2012 में ही सेबी एवं सहारा को जमाकर्ताओं को पैसा लौटाने का आदेश दिया था लेकिन इस आदेश के लगभग 10 वर्ष बीत जाने के बाद भी निवेशकों का पैसा न तो सहारा इंडिया भुगतान कर रहा और न ही सेबी द्वारा किया जा रहा इसमें सरकार के हस्तक्षेप की आवश्यकता है ताकि सेबी में सहारा की जमा राशि में से सरकार की निगरानी में लोगों का भुगतान संभव हो सके सेबी और सहारा विवाद के कारण सहारा इंडिया में काम करने वाले लाखों लोगों की रोजी रोटी पर भी इसका असर पड़ रहा है अतः सदन के माध्यम से सरकार से अनुरोध होगा कि इस विषय पर गंभीरता से विचार करते हुए सहारा इंडिया में जमा किए गए लोगों का उनके पैसे का भुगतान सुनिश्चित करने का स्लिप भेज दीजिए कराने की आवश्यक कार्रवाई की जाए स्लिप भेज दीजिए जिनको संबद्ध करना है स्लिप भेज दीजिए जी संबद्ध करिए श्री टी एन प्रतापन जी ओके ओके सेंड द स्लिप प्लीज आप करीब हो गया प्लीज प्रतापन जी यस ऑनरेबल चेयरमैन सर
ICHR decided to exclude hundreds of Malthusians of Great Malabar Revolt, which is an anti-colonial freedom fight in 1921, from the Dictionary of Malthusians of Freedom Struggle. Malabar Rebellion in 1921 was a proud chapter in the history of our freedom fight. Indian independence struggle is the foundation of our country. The history of our freedom fights for hundreds of years should be our inspiration and the center of unity. Our freedom fighters shall be respected. Please do not insult them. It is easy for someone to write mercy petitions during independence movement, but it took courage and incredible commitment for the Malthusians of Malabar revolt to sacrifice their life for this land. The Malthusians of Wagon tragedy, which is a heinous account of British cruelty like Jallianwalabagh, are also insulted by ICHR. Sir, it is not good for our country to mutilate our history. ICHR should be reminded their responsibility, and that is to celebrate the history and heritage of this country without any political agenda. I kindly request to the Culture Ministry to revisit the decision of ICHR to exclude our freedom fighters who were once respected and honored as Malthusians. Thank you, sir. Shri Soumitra Khan ji. Okay. He is listening. Sir, मैं बिष्णुपुर लोकसभा से आते हूँ, तो मेरे पर्सनल मेरा रिक्वेस्ट है सड़क परिवहन मंत्री जी से, जो हमारा दो सहारे, एक बरजड़ा एक सोनामुखी, एक बरजड़ा का ऊपर हमारा ओवर ब्रिज हो जाए तो कम से कम 50,000 आदमी हर रोज जो यातायात करते हैं, जो आना जाना करते हैं, तो 10 लाख आदमी आना जाना शुरू हो गया सर, क्योंकि NH-60 उसके साथ जुड़ा हुआ है। सर, हम मेरा परिवहन मंत्री से मेरा रिक्वेस्ट है, बरजड़ा का ओवर ब्रिज और सोनामुखी जी पौरसभा का जो बाईपास होना चाहिए, ये बहुत जरूरी है, श्री क्योंकि जनवर सिंह का साथ जुड़ा हुआ है। सभापति महोदय, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सभापति महोदय, मैं भारत के प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी का मैं आभार व्यक्त करता हूं और धन्यवाद देता हूं। महोदय, देश का दूसरी योजना और बिहार का प्रथम योजना, मैं अररिया लोकसभा से आता हूं महोदय, नेपाल के बॉर्डर में है, कोसी मैची नदी जोड़ योजना का स्वीकृति मिली है। वह कोसी मैची नदी जोड़ योजना यदि हो जाता, वहां अनेक नदियां हैं महोदय, परवान, बकरा, भलवा, नहंद्रा, काफी जो कोसी से निकलती है छोटी छोटी नदियां महोदय, उस नदी का बाढ़ सुरक्षात्मक बांध होगा। नदी जोड़ योजना स्वीकृति मिली है महोदय, 4,900 करोड़ रुपया का स्वीकृति मिली है, परंतु बिहार सरकार और भारत सरकार का बीच में ये लड़ाई है कि वो इतना परसेंट दे, वो इतना दे। महोदय, यह योजना धरती पर होने पर हम लोगों का बाढ़ से मुक्ति मिलेगी, वहां का किसान का भलाई होगा, और साथ साथ 2 लाख हेक्टेयर किसानों का जमीन का सिंचाई का भी समाधान होगा महोदय। इसलिए महोदय, मैं आपके माध्यम से जल शक्ति मंत्री भारत सरकार से निवेदन करना चाहता हूं कि इस योजना को धरातल पर उतारा जाए, ताकि मोदी जी का सपना पूरा होगा और भारत का, हमारे यहाँ का किसानों का लाभ होगा। धन्यवाद। धन्यवाद, आपने मुझे शून्यकाल में अपनी बात रखने का मौका दिया। आज मैं सदन के समक्ष सिर्फ महाराष्ट्र ही नहीं तो बल्कि देश भर के युवाओं के रोजगार से संबंधित एक विषय रखना चाहूंगी। कुछ दिन पहले हम सब ने इंटरनेट पर एक वायरल वीडियो देखा था, जिसमें प्रदीप मेहरा नाम का युवक देर रात 10 किलोमीटर जॉगिंग कर रहा था सेना में भर्ती की तैयारी के लिए। वो दृश्य इस बात का प्रमाण है कि किस प्रकार से हमारे युवा सेना में भर्ती के लिए प्रयास करते हैं। भारतीय सेना ने हर वर्ष लाखों युवा नौकरी के लिए आवेदन देते हैं,
और रक्षा मंत्रालय हर वर्ष 90 से 100 रिक्रूटमेंट रैलीज के माध्यम से भर्ती प्रक्रिया संचालित करती है। मेरा लोकसभा क्षेत्र एक आकांक्षी जिला होने के साथ ही आदिवासी बाहुल्य भी है और हजारों ग्रामीण क्षेत्र के युवा आर्मी जनरल ड्यूटी, जिसमें आयु सीमा 17 से 21.5 वर्ष है, और ट्रेड्समैन, जिसमें आयु सीमा 17 से 23.5 वर्ष है, के लिए आवेदन देते हैं। लेकिन कोरोना महामारी के कारण रिक्रूटमेंट रैलीज पिछले 2 वर्षों से बंद है, जिसके कारण मेरे लोकसभा क्षेत्र के युवाओं की उम्र निर्धारित आयु सीमा से ज्यादा हो गई है और वो भर्ती के लिए योग्य नहीं है। एयरफोर्स और नेवी द्वारा भी 2021 में वन टाइम एज रिलैक्सेशन दिया गया था, इसीलिए मैं मंत्री जी से निवेदन करना चाहूंगी कि ऐसे युवा जो कोरोना महामारी के कारण पिछले 2 वर्षों में आयु सीमा के अधिक हो जिनकी आयु सीमा अधिक हो गई है, उनके भविष्य को सुरक्षित रखने के लिए सरकार द्वारा 2 साल का एज रिलैक्सेशन भारतीय सेना में इस वर्ष होने वाली भर्ती में दिया जाए, क्योंकि वर्तमान में 81,000 पोस्ट सेना में वेकेंट है और ये भर्ती होने के कारण कई सारे युवाओं को देश की रक्षा करने का एक सौभाग्य मिलेगा। धन्यवाद सभापति महोदय, आपने मुझको शून्य काल में बोलने का मौका दिया। महोदय, मेरे लोकसभा क्षेत्र मछली शहर जनपद जौनपुर के अंतर्गत जफराबाद विधानसभा के जफराबाद जंक्शन के पास रेलवे ओवरब्रिज न होने के कारण प्रायः आपातकालीन सेवाएं बहुत प्रभावित होती हैं। मैं आपका ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं कि जफराबाद जंक्शन से सुल्तानपुर फैजाबाद प्रयागराज सैकड़ों रेल गाड़ियों का आना जाना लगा रहता है, जिससे फाटक बहुत समय तक बंद रहता है, व्यस्त रहता है। परिवहन की दृष्टि से शहर के पास होने की वजह से स्कूल, कॉलेज, अस्पताल, कचहरी आने जाने वालों को जो है काफ़ी समस्या का सामना करना पड़ता है, क्योंकि ओवरब्रिज न होने से लगभग 30 के करीब स्कूल और कॉलेज आते हैं। कोई वैकल्पिक मार्ग न होने के कारण छात्र छात्राओं का स्कूल छूटना और तो और कभी कभी गंभीर बीमारी से जो फाटक बंद होने के कारण जो हमारे मरीज हैं वह दम तोड़ चुके हैं। महोदय, मैं आपके माध्यम से माननीय रेल मंत्री जी से आग्रह करता हूं कि जनमानस की पीड़ा को महसूस करते हुए जफराबाद जंक्शन पर रेलवे फाटक ओवर ब्रिज बनाने की कृपा करें। श्री जुगल किशोर जी। धन्यवाद सभापति जी। सभापति जी, मैं आपके माध्यम से सरकार का ध्यान एक अति ज्वलंत मुद्दे की ओर ले जाना चाहता हूं। जम्मू कश्मीर में विभिन्न विभागों में कार्यरत कर्मचारी जो के नीड बेसिस हैं, कैजुअल लेबर हैं, डेली वेजर हैं, और ये विभिन्न विभागों में अपनी सेवा दे रहे हैं और काफ़ी समय से सेवा दे रहे हैं। कई को 15 साल हो गए, कई को 20 साल और कई को 12-12 साल हो गए हैं, लेकिन आज तक ये नियमित नहीं किए गए हैं, ये अनियमित हैं, और उस वजह से इनको जो है वो पूरा मानदेय जो है वो नहीं मिलता है, और पूरा मानदेय ना मिलने की वजह से ये परेशान हैं, इनके परिवार परेशान हैं, और ये रोजमर्रा धरने, प्रदर्शन, एजिटेशन और घेराव जैसे कार्यक्रम जो है ये करते रहते हैं। महोदय, मेरी आपके माध्यम से सरकार से प्रार्थना है कि सरकार वन टाइम सेटलमेंट के माध्यम से ही सही एक बार ही जम्मू कश्मीर प्रशासन को आर्थिक मदद करे, ताकि ये जो कर्मचारी हैं इन्हें नियमित किया जाए, या इन पर कोई पॉलिसी बनाते हुए इन्हें जो है वो इनका पूरा मानदेय जो है वो दिया जाए, ताकि ये सुचारू रूप से विभागों की सेवा भी कर सके और उसके साथ साथ ही अपने परिवार का पालन पोषण भी कर सके, अन्यथा रोजाना धरने और प्रदर्शन कर रहे हैं, ये ठीक नहीं है। मेरी सरकार से प्रार्थना है कि सरकार इनकी मदद करे, जम्मू कश्मीर प्रशासन को आर्थिक मदद करे, ताकि इन्हें नियमित की जाए। धन्यवाद राहुल जी। धन्यवाद अध्यक्ष महोदय, शून्यकाल में मुझे समय देने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। अध्यक्ष महोदय, मेरे संसदीय क्षेत्र के वाडौली गांव और वडाला के स्थानीय लोगों का एक गंभीर विषय की ओर सदन का मैं ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। यह कि निवासियों ने शिकायत की है कि मुंबई में आरसीएफ के पास लोधा न्यू कप परेड, अजमेरा आइलैंड और दोस्ती कॉम्प्लेक्स के क्षेत्र में आरसीएफ के एक प्लांट से आरसीएफ की लापरवाही की वजह से जहरीली गैस निकलती है,
जो वडाला के निवासियों में गंभीर बीमारियां और वहां डर का माहौल पैदा कर रही है। प्रदूषण करने वाले इस प्लांट के लापरवाही आरसीएफ पर कार्रवाई करने के लिए मैं केमिकल एंड फर्टिलाइजर मंत्रालय को आगाह करता हूँ और इस गंभीर विषय पर यहाँ के आरसीएफ प्रबंधन के साथ बार बार मीटिंग बुलाने के बाद भी जिसके ऊपर कार्रवाई नहीं हो रही। इसके अतिरिक्त तो वाडालुई गांव में भी आरसीएफ की भूमि पर वर्षों से खाली पड़े एक मैदान का इस्तेमाल गांव के बच्चे 45 टू 50 ईयर से खेलने के लिए करते थे। इस मैदान का उपयोग वरिष्ठ नागरिक मॉर्निंग वॉक के लिए भी करते थे, लेकिन पिछले 6-7 वर्षों से आरसीएफ प्रबंधन ने बिना कारण इस मैदान को बंद कर दिया है। इस कारण वाडौली गांव के बच्चों के खेलने के लिए भी जगह नहीं है। अब वरिष्ठ नागरिकों को मॉर्निंग वॉक के लिए परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इस मैदान पर खेलने वाले कुछ बच्चों ने राष्ट्रीय स्तर पर खेलों में राज्य का प्रतिनिधित्व भी किया है। आरसीएफ के विभाग ने मलबे का इस्तेमाल कर इस मैदान को बंद कर दिया है। अब यह स्थान गंदगी के कारण सांपों और कई कीड़ों के लिए भी घर बनाया गया है, जो आसपास के ग्रामीणों के लिए बहुत बीमारियों का कारण बन रहा है। तो अतः आपके माध्यम से मैं माननीय केमिकल एंड फर्टिलाइजर मंत्री जी से अनुरोध करता हूँ इस विषय में हस्तक्षेप करके आरसीएफ अधिकारी और को आदेश देकर जो जहरीली गैस है उसके पहले आने वाले प्लांट्स के ऊपर कार्रवाई करें और वो मैदान वाडौली गांव के लिए उपलब्ध करें। धन्यवाद। के नवासकनी जी नहीं है क्या? श्री सप्तगिरी उलाका जी। थैंक यू चेयरमैन सर। आई वुड लाइक टू रेज अ वेरी इंपॉर्टेंट इश्यू अबाउट नालको डिसइन्वेस्टमेंट। NALCO is a Navratan CPSC under the Ministry of Mines, with government having stakes of 51.28%. Sir, the NALCO has been an industry leader in producing and exporting high-quality alumina and aluminium for 40 years. The government wants to privatize a zero-debt company that has consistently paid dividends to the government. Since incorporation, NALCO has been making profits and continues to have a consistent track record of production, productivity, technology adoption, quality assurance, capacity utilization, profitability, and sizable share of dividends to national and state exchequers. It's one of the highest foreign exchange earners in the country, and it's a very good example of a good industry. Sir, Adani Enterprises Limited, through the company, they have a wholly owned unit named Mundra Aluminium Limited. They have floated this company, which is in the process of taking over NALCO through backdoor entry, sir. I would like to request the Ministry of Mines, Prahlad Joshi here, that there is a lot of discontent and resentment among the people. There are a lot of agitation on the ground, and I would request him humbly through you, sir, stop the disinvestment process, because NALCO is a profitable CPSC, is a Navratan and wholly owned government company. Jee. This should be stopped, sir. Thank you so much. Shri Jaydev Galla ji. Thank you, sir. Sir, this Swatantra Sainik Saman Yojana has immensely benefited families of freedom fighters who are old and dependent on this pension for their livelihood. Due to bureaucratic apathy and the enormous delay in payment of pensions, several cases in the various courts have been filed. So I wish to give an example of one such case from my own Guntur district of Andhra Pradesh. Her name is Srimati Pavaluri Mangamma, a 90-year-old widow. Her husband, the late Sri Pavaluri Sivaram Krishnaya, drawing pension under the scheme, passed away on 4th May 2021. She had submitted all the necessary documents approved by the district collector for family pension. After several delays and obfuscation in the procedure to obtain the amount, the pension was credited to her bank account. However, citing reasons that the original PPO, original pension letter, and unmarried certificate has not been submitted, the amount so credited was reversed, sir. Despite immediate submission of these documents by her, her pension has not been restored. Adding misery to the situation, sir, the poor woman's CGHS card can be renewed only if new family pension FPO number is allotted. Her deteriorating health condition requires immediate health care and medical support. Further, delaying the issue may have an adverse impact on the life of Srimati Mangamma, sir. Sir, I would urge the Honourable Home Minister to intervene in the matter personally and ensure timely payment of the family pension to Srimati Pavaluri Mangamma. Sir, also, today being the Telugu Desam Party Formation Day, we completed 40 years today, I once again request the government to confer the Bharat Ratna on our founder, Nandamuri Taraka Ramarao Garu, the legendary N.T. Ramarao. Thank you, sir. Shukriya, sir. Sir, as per the Punjab Reorganization Act of 1966, when United Punjab was divided,
Chandigarh was the common capital, temporary common capital of Punjab and Haryana. And as per this act, all employees at the ratio of 60% from Punjab and 40% from Haryana were to be recruited for Chandigarh only. There is no provision for any other cadre to be recruited here. Sir Rajiv Longawal Accord also ensured that in 1986, Chandigarh would be transferred to Punjab. It is our capital. However, unilaterally successive governments ne lagatar hamare claim ko dilute karne ke liye ab jaise ye central service rule apply kar diya gaya jahan baki union territories ki tarah is UT mein bhi Chandigarh mein bhi dusre employees ja sakte hain halanki ye hamare accord ke act ke bilkul virudh mein hai isme koi provision nahi hai ki Chandigarh aur Haryana ke employees ke bila aur kahin se koi aa sakta hai to ye hamare haq pe hamari capital city humse khone ka ek daka hai isi tarah BBM Bhakra Bias मैनेजमेंट बोर्ड में जहां 56 साल से हमारा मेंबर पावर मेंबर रहा है जो हमारे पानी के राखी करते हैं उनको डैम सेफ्टी बिल से सेंट्रल कंट्रोल में लाने के लिए हमारे मेंबर को 56 साल के बाद निकाल दिया गया है सो सर लगातार हमारा क्लेम जो हमारे कैपिटल ये एक इमोशनल इशू है पंजाबियों के लिए चंडीगढ़ हमारा है हमें इसको वादा किया गया था और अब हमारा पानी हो या हमारा कैपिटल हमारे एम्प्लॉयज डॉक्टर्स टीचर्स को सबको वहां से निकाल के हमारी माँ बोली पे इस सब पे हमारा क्लेम इसको घटाया जा रहा है फेडरल स्ट्रक्चर के अगेंस्ट है और फेडरल सिस्टम का वायलेशन है तो मैं आपको इम्प्लोर करती हूँ आपके राही सरकार को कि इस एक्ट को जो पार्लियामेंट से रेटिफाई हुआ था लोंगोवाल राजीव अकॉर्ड जो पार्लियामेंट से रेटिफाई हुआ था आप इसको पूरा इसका हक दिलवाइए और चंडीगढ़ को पंजाब को ट्रांसफर जल्द से जल्द कराइए हमारा कैपिटल हमें दीजिए जी धन्यवाद सभापति महोदय जी मैं आपका ध्यान एक अति महत्वपूर्ण विषय की ओर आकर्षित कराना चाहता हूँ जो मेरे संसदीय क्षेत्र से संबंधित है महोदय यद्यपि की किसानों की फसल बहुत सारे कारणों से बर्बाद होती है लेकिन हाल के दिनों में मेरे संसदीय क्षेत्र के दोनों जिलों में नीलगायों का और हाथियों का प्रकोप इतना बढ़ गया है कि किसानों ने उन क्षेत्रों में फसल लगाना बंद कर दिया है फसल नहीं लगाने के चलते उन फसलों का दाम भी बढ़ते जा रहा है और किसानों के जो खेत हैं वो भी बर्बाद होते जा रहे हैं महोदय इसके साथ साथ हाथियों का भी इतना प्रकोप बढ़ा है कि वे फसलों को रौंद रहे हैं मकानों को गिरा रहे हैं और यहाँ तक कि लोगों को पटक पटक करके उनकी जान भी ले रहे हैं दुर्भाग्यवश इस क्षेत्र इस दिशा में वन विभाग के द्वारा कुछ भी नहीं किया जा रहा है सिवाय कि कभी कभी ये प्रयत्न किया जाता है कि उन हाथियों को भगाया जाए या उन नीलगायों को भगाया जाए महोदय ये केवल मेरे संसदीय क्षेत्र का मामला नहीं है देश के बहुत सारे राज्यों में इस नीलगाय के प्रकोप से और हाथियों के प्रकोप से वे राज्य भी आक्रांत हैं और इसलिए मेरा आपसे अनुरोध है कि केंद्र सरकार इस दिशा में इस समस्या का स्थायी समाधान ढूंढने का प्रयत्न करे और साथ ही साथ एक मिनट महोदय और साथ ही साथ प्रत्येक मामले में नष्ट हुई फसलों और बर्बाद हुए मकानों का आकलन करा करके क्षतिपूर्ति का आकलन करा करके क्षतिपूर्ति देने का काम किया जाए बहुत बहुत धन्यवाद जी जी महोत्तम चेयरमैन साहब आपके जरिए मैं सरकार से पूछना चाहता हूं कि मैंने अपने हलके संभल के रेलवे का एक जरूरी मामला 14/12/21 को लोकसभा में जीरो ओवर में के दौरान उठाया था और मैंने मांग की थी कि संभल से गजरौला वाया हसनपुर और जरगांव से सिरसी तक नई रेलवे लाइन बनाई जाए लेकिन सरकार का तहरीरी जवाब आया कि सन 2016 में सर्वे कराया गया था लेकिन योजना गैर अर्थक्षम होने की वजह से आगे नहीं बढ़ पाई लिहाजा मैं सरकार से पूछना चाहता हूँ कि क्या सरकार हर काम अपने फायदे के लिए ही करती है और आम जनता की सहूलत के लिए कोई काम नहीं करती सरकार संभल से भी टैक्स वसूल करती है संभल एक जिला है और एशिया की सबसे बड़ी मेंथा की आया डॉक्टर साहब मांग रख दीजिए अपनी जिसकी तरक्की के लिए रेलवे लाइन बनना बहुत जरूरी है आखिरी बात है संभल मुस्लिम अकलियती अक्सरियत का जिला है इसके बावजूद क्यों सरकार संभल जिले का विकास कराना नहीं चाहती मैं सरकार से गुजारिश करना चाहता हूं कि संभल की जनता के साथ इंसाफ किया जाए और दूसरे जिलों की तरह संभल में भी रेलवे लाइन का विकास कराया जाए
ताकि पूरे इलाके की तरक्की हो सके। शुक्रिया। श्री संजय जाधव जी। सर धन्यवाद। अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से एक महत्वपूर्ण विषय को आपके सामने सरकार के सामने रखना चाहता हूं, जो किसान फसल बीमा है। जब किसान अपनी फसल लगाते समय किसान बीमा योजना के लिए दिन भर लाइने लगाकर, या ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, अपनी वहाँ पे फसल बीमा भरता है, लेकिन जब फसल बीमा देने का समय आता है तब भी उसको फसल बीमा की शिकायत करने की, दर्ज करने के लिए उसको यानी हरकत उसको दी जाती है। मैं आपके माध्यम से ऐसे सरकार से पूछना चाहूँगा कि भाई ये जो फसल बीमा का जो आपके पास पूरा रिकॉर्ड होता है, जब फसल बीमा किसान निकालता है तो आपके पास रिकॉर्ड होने के बावजूद भी आप बाद में जब फसल बीमा उसको देने का समय आता है तब भी आप उसको ऑनलाइन ऑफलाइन एप्लीकेशन करने की मांग करते हो, अगर नहीं करता है उसको 72 घंटे का समय दिया जाता है, 72 घंटे में कहीं इंटरनेट की कनेक्शन होते हैं कहीं नहीं होते हैं। तो मैं आपके माध्यम से सरकार को मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि किसानों ने जब आपके पास फसल बीमा भरी है तो उसको मुआवजा देने समय उसको पूछने की जरूरत। श्री सुभाष बहेरिया जी, धन्यवाद। धन्यवाद सभापति महोदय। मैं आपका ध्यान भारत सरकार द्वारा घोषित मेगा टेक्सटाइल पार्क के बारे में दिलाना चाहता हूँ। भीलवाड़ा जो मेरा लोकसभा क्षेत्र है, टेक्सटाइल के मामले में देश में अग्रणी है, परंतु जो मेगा टेक्सटाइल पार्क के जो नियम के हिसाब से राजस्थान सरकार जहाँ रिकमेंड करेगी वहाँ पे वो पार्क लगाया जाएगा, वो राजस्थान सरकार ने भीलवाड़ा की जगह दूसरा कोई स्थान रिकमेंड कर दिया। मेरा आपके माध्यम से मंत्री जी से, टेक्सटाइल मंत्री से आग्रह कि राजस्थान सरकार को निर्देश दे कि वह दूसरा भी एक जो भीलवाड़ा में टेक्सटाइल मेगा टेक्सटाइल पार्क की स्थापना के लिए अपना प्रस्ताव भेजे ताकि उस पर यहाँ पे कार्रवाई हो सके। ये बहुत जरूरी है माननीय सभापति। श्रीमती वीणा देवी जी। माननीय अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से माननीय जल शक्ति मंत्री जी के संज्ञान में लाना चाहती हूं कि वैशाली संसदीय क्षेत्र अंतर्गत मीनापुर प्रखंड रधय और हसन गांव में बूढ़ी गंडक नदी के कटाव के कारण प्रत्येक वर्ष सैकड़ों परिवार का आर्थिक क्षति पहुंच रही है एवं विस्थापित होना पड़ता है। अंत आपसे मेरी आग्रह है कि इस समस्या का समाधान वैशाली लोकसभा अंतर्गत विभिन्न गांवों का बाढ़ ग्रसित है उन्हें बांध बनवाकर सुरक्षित किया जाए, जिसे आम जनमानस को आर्थिक और विस्थापित जैसे समस्या का सामना न करना पड़े। बहुत बहुत धन्यवाद। श्री सुनील कुमार मंडल जी। इधर उधर के सब ऑन हो गया, आपका नहीं ऑन हुआ जी। प्लीज चेयरमैन साहब, बहुत बहुत बधाई। मेरा कॉन्स्टिट्यूंसी वेस्ट बंगाल वर्धमान पूर्व, वेरी ब्यूटीफुल टूरिज्म सेंटर इज देयर। हमारा इधर गंगा का एक नवद्वीप, महाप्रभु चैतन्य देव का जन्म स्थान जो नवद्वीप है, नवद्वीप का किनारे गंगा, गंगा का किनारे मेरा कॉन्स्टिट्यूंसी है। इसमें बहुत राइटर भी है, पोएट भी का जन्म स्थान है, विप्लवी राजबिहारी बोस का, नहीं नहीं नवद्वीप किनारे बोला, आप किनारे बोला, हमारा किनारे बोला। सब दादा अपना ही है ना, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूंसी उनकी है। ओके, हमारा कॉन्स्टिट्यूंसी का किनारे नवद्वीप। प्लीज प्लीज, आपको मालूम है नवद्वीप का आधा मेरा है। बोलिए बोलिए मंडल साहब, बोलिए प्लीज। पोएट आर राजबिहारी बोस का जन्म स्थान भी है। इधर हम टूरिज्म मिनिस्टर का पास मेरा रिक्वेस्ट है, टूरिज्म केंद्र बनाने के लिए वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट का मदद करे तो बहुत अच्छा ब्यूटीफुल टूरिज्म केंद्र बन सकता है। क्या है इसमें, 108 शिव मंदिर, शिव पार्वती मंदिर है, पशुपति मंदिर है, बहुत कुछ ठीक है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन में है। जी जी, जे टूरिज्म केंद्र बनने के लिए जो जो चाहिए सब कुछ मेरा पास है। जी जी, आपको मिनिस्टर का पास हमारा रिक्वेस्ट है, फिर हमको मदद करे,
मदद करे श्री नारायण भाई कचारिया जी। बहुत बहुत धन्यवाद सभापति जी। मैं आपके माध्यम से माननीय गडकरी जी के ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा। पहले मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का भी धन्यवाद अभिनंदन करता हूं। आज ही हमारा भारत जो बदल रहा है के विकास की तेज गति से, तो मैं माननीय मोदी जी के भी नेतृत्व में हम जब जो काम कर रहे हैं, तो मैं आपके माध्यम से माननीय नितिन गडकरी जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं, क्योंकि पिछली सरकार में जो नेशनल हाईवे की सड़कें रोजाना 8 किलोमीटर से ज्यादा नहीं बनती थी, लेकिन आज हमारी मोदी जी के नेतृत्व में और गडकरी जी के नेतृत्व में रोजाना 38 किलोमीटर से ज्यादा नेशनल हाईवे की सड़कें बन रही है। साथ साथ में आपके माध्यम से माननीय मंत्री जी का ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा, मेरे क्षेत्र अमरेली डिस्ट्रिक्ट में जो सोमनाथ भावनगर नेशनल हाईवे का काम अभी चल रहा है, तो माननीय मंत्री जी नितिन गडकरी साहब ने 2015 में उसका भूमि पूजन किया था और 2018 में उसका काम पूरा होने वाला था, लेकिन आज तक वो धीमी गति से जो काम चल रहा है, तो ऐसी गति से जो काम चलेगा तो 2022 के एंड में भी ये काम पूरा नहीं होगा। तो मैं आपके माध्यम से कहना चाहूंगा कि ये काम थोड़ा तेज गति से किया जाए ताकि वहाँ की जनता को उसका लाभ मिले। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर। सर, वन ऑफ द पाइनएप्पल फार्मर इन माय कॉन्स्टिट्यूएंसी हैव कमिटेड सुइसाइड। इट्स अ वेरी पेनफुल इंसिडेंट फ्रॉम केरला। सर, द इश्यू इज द बैंक अथॉरिटीज हैव स्टार्टेड द अटैचमेंट प्रोसीडिंग्स एंड दे आर कंटिन्यूइंग देयर हरासमेंट्स अगेंस्ट द फार्मर्स, सो इट्स हैज टू स्टॉप्ड वेरी इमीडिएटली। द गवर्नमेंट शुड इंटरवीन इन दिस केस स्पेसिफिकली। इन माय कॉन्स्टिट्यूएंसी अलोन मोर देन 10,000 नोटिस इश्यूड बाय ऑल द बैंक्स, so I urge upon the government to intervene in this case specifically. Interest and penal interest addition with the loans should be waived off, and about education loan holders due to the unemployment internationally and domestically, they are also facing the similar situation. The interest also waived off, and it should be rescheduled. All the loans should be rescheduled and restructured to increasing the repayment Virendra Singh ji. Period. Thank you sir. Sabhapati mahoday, मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय ये सदन को मैं बीच में रखना चाहता हूँ। प्राकृतिक खेती का उत्पादन दुनिया की आवश्यकता आज के दिन में हो गई, और प्राकृतिक खेती करने का दुनिया का केंद्र भारत हो सकता है, क्योंकि प्रकृति ने जितना भारत को दिया उतना किसी देश को नहीं दिया। और भारत सरकार ने प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए बजट में प्रावधान भी कर दिया है। मेरा निवेदन है कि प्राकृतिक खेती को बढ़ाने के लिए राज्य सरकार का भी विषय है, खेती कृषि राज्य सरकार को निर्देशित करने की जरूरत है कि हर विकास खंडों पर गोबर की खरीद हो और प्राकृतिक खेती के उत्पादन का क्रय केंद्र भी खुले सभापति महोदय, तो किसानों को इसकी लाभकारी कीमत भी मिलेगी, और गोबर की खरीद से जो आज के दिन में छूटे पशुओं और लावारिस पशुओं के द्वारा फसल के नुकसान होने की समस्या बनी हुई है वो भी समाप्त हो जाएगी, जो किसानों को गोबर से लाभ भी होंगे, और इस बात को केंद्र सरकार राज्य सरकारों को निर्देशित करने का निवेदन मैं करता हूँ। प्लीज पंडा जी, प्लीज जी। साजदा अहमद जी, thank you sir for giving me the chance. Sir, the COVID pandemic has taught us an additional feature of the use of digital technology in the education system. To some extent we have developed digital education where the household disparity to access to the digital world and the internet are still a huge challenge. The government has been proclaiming digital scheme for other sectors, but in the education sector digital initiatives are being overlooked. Protecting and investing in digital infrastructure in education is vital for reducing income inequality and economic growth. Thus, to gain the benefits of the demographic dividend, proper investment in building digital infrastructure in the field of education are the need of the hour. I urge the government to build up the digital substructure, keeping in mind the future challenges in education, particularly in the rural areas. Thank you, sir. ने
नहीं बोले एक दिन। धन्यवाद सभापति जी। आज मैं आपके माध्यम से एक ऐसा विषय उठाने जा रहा हूं जो ना तो किसी क्षेत्र या प्रदेश से संबंधित है, ना ही मेरे इलाके से केवल इस विषय का संबंध है, ये विषय पूरे देश के लिए है। हमारी सरकार नारी शक्ति को मजबूत करने के लिए, नारी शक्ति को स्वावलंबी बनाने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए कृत संकल्प है। हमारी सरकार और हमारी पार्टी ने इसके लिए बहुत सारे कदम उठाए भी हैं। आपके माध्यम से आज मैं कहना चाहता हूं कि देश में करोड़ों ऐसी महिलाएं हैं जो घरेलू महिला हैं, हाउसवाइफ हैं। वो अपना घरेलू काम करने के बाद उनके पास कोई काम नहीं होता, वह हालांकि वो निर्धन परिवार से आती हैं। अगर उनकी आमदनी बढ़ाने के लिए मैं एक सुझाव देना चाहता हूं, सरकार अगर योजना लाए तो इसका बहुत बड़ा लाभ हो सकता है, परिवार स्वावलंबी हो सकता है। मैं आ रहा हूं, मैं कोई पढ़ के नहीं बोल रहा हूं महोदय, इसलिए मैं आपका संरक्षण चाहूंगा। संक्षेप में बोलिए बस। हाँ, एकदम संक्षेप में बोल रहा हूं। अगर सरकार सौर ऊर्जा संचालित घरेलू चरखा हर परिवार की महिला को दे जो लेना चाहती है, तो वो अपना घरेलू काम काज करते करते, खाना बनाना बाकी सफाई का काम करते करते इस काम को कर सकती है। वो सूत काटेंगी और उसकी खरीद की व्यवस्था हो तो वो महिला स्वावलंबी होगी और देश की जो ग्रामीण अर्थव्यवस्था है वो मजबूत होगी। हमारे देश के जो ग्रामीण अर्थ, मनीष जी प्लीज। सर हमारे पड़ोसी हैं तो इसलिए। थैंक यू वेरी मच मिस्टर चेयरपर्सन। सर, मिस्टर चेयरपर्सन, ऑन द 15th of March Honorable Defense Minister gave a statement in this house with regard to an inadvertent missile launch which landed in Mia Chunnu in Pakistan. The Defense Minister was being responsible on a very sensitive issue. I have no quibble with his statement. However, facts which have emerged in the public space suggest that Pakistan had actually prepared a retaliatory strike when the missile entered their territory. Number two, the trajectory of the missile had a large number of civilian aircraft in its vicinity, and there could have been an unintended catastrophe. Mr. Chairperson, sir, we were lucky on that particular day, but through you, I would like to urge the government that this is an extremely sensitive issue. They have constituted a court of inquiry, but there is a strong case for an institutionalized dialogue with Pakistan on nuclear issues. That is what I wanted to urge the government through you, Mr. Chairperson. Thank you. Please. Mananiya Adhyaksh Mahoday, aapka dhanyavaad ki is satra mein mujhe shunyakal ke dauran bolne ka mauka mila. मेरा लोकसभा क्षेत्र कालाहांडी है, जिसमें दो जिले कालाहांडी और नोआपड़ा आते हैं। दोनों ही माननीय मोदी जी के आशीर्वाद से आकांक्षी जिले हैं। कोरोना महामारी के कारण कई ट्रेनों बंद कर दिया गया है स्टॉपेजों में, जिसके कारण क्षेत्रवासियों के आवागमन में कई सारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। माननीय रेल मंत्री से आग्रह है, जो एक्सप्रेस ट्रेन पहले नरला रोड, रुपरा रोड, लांजीगढ़ रेलवे स्टेशन में रुकती थी, उसे पुनः रुकने की व्यवस्था की जाए। और इसके साथ साथ नोआपड़ा रेल स्टेशन में, जो कि जिला मुख्यालय है, वहाँ भी एक्सप्रेस ट्रेन रुकने का व्यवस्था किया जाए। और काटाबांजी से नवरंगपुर जाने के लिए जो ट्रेन लाइन का व्यवस्था है, 50 जी जी। सर अब बोलिए, अब बोलिए। सर, सर, आई हियर बाय draw the attention of the government to a serious problem faced by our passengers visiting the country from UAE and Kuwait. Due to the compulsory regulation for the requirements of a PCR report of 72 hours, sir, all the countries are exempted from this regulation. Now only it is being made applicable for the passengers who are coming from UAE and Kuwait only. And our expatriates especially, they are suffering seriously due to this compulsory regulation. And on the other hand, sir, both the governments and authorities of UAE and Kuwait, they have withdrawn this condition for the passengers who travel from India to those countries. There is no need for a PCR. Even after that, we are compelling
all the passengers, including our expatriates, our Indians working abroad. So many people, sir, they are engaged in their work. They are suffering. So I would like to urge upon the government to urgently withdraw this regulation and help Shri the passengers, especially the expatriates. Thank you, sir. थैंक यू सभापति महोदया. मैं आपके माध्यम से अपने क्षेत्र की एक बहुत ही लोकहित की समस्या को आपके माननीय रेल मंत्री भारत सरकार के ध्यान में लगाना चाहता हूं. सहारनपुर से अम्बाला के बीच पड़ने वाले छोटे स्टेशनों से काम करने के लिए आने जाने वाले यात्रियों की समस्या की ओर लाना चाहता हूं. यहां हर रोज हजारों लोग अपने काम पर और पढ़ाई के लिए जाते हैं, जिसमें मजदूर, विद्यार्थी, दफ्तरों में काम करने वाले शामिल हैं. रेलवे इन सब वर्ग के लोगों की जीवन रेखा रही है. कोरोना के इस वर्ग को ही नहीं, पूरे देश को बहुत नुकसान पहुंचाया है. इन लोगों को हर रोज अपने काम पर जाने के लिए बाइक और निजी वाहनों का इस्तेमाल करना पड़ता है. माननीय उपाध्यक्ष महोदया, मैं आपके माध्यम से माननीय रेल मंत्री जी से निवेदन करना चाहूंगा कि सहारनपुर से अम्बाला के बीच कुछ स्पेशल ट्रेनें चल रही हैं, जो कि केवल जगाधरी बराड़ा स्टेशन पे ही रुकती है. स्टेशन छोटे स्टेशनों पे ये ट्रेनें नहीं रुकती, जिसमें ट्रेन नंबर 64501, 64511, 54541, 54539, 64513, 64561, 64562, 54304, 54502, 4532, 54540, 54542, 64512, 64504 हैं. इन ट्रेनों को अम्बाला सहारनपुर के बीच पड़ने वाले छोटे स्टेशनों रखवाने की कृपा करें. महोदय, पूर्व मध्य रेलवे समस्तीपुर मंडल के सहरसा से आसनपुर कुपा तक सवारी गाड़ी चलती है, जिसका उद्घाटन माननीय हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया है. आसनपुर कुपा से निर्मली तथा निर्मली से झंझारपुर तक अमान परिवर्तन का काम भी पूरा हो चुका है तथा सीआरएस का इंस्पेक्शन भी हो चुका है. मैं आपके माध्यम से माननीय रेल मंत्री जी से निवेदन करता हूं कि आसनपुर कुपा से निर्मली तथा निर्मली से दरभंगा तक गाड़ी का परिचालन शीघ्र किया जाए, जिसे श्री रामकृपाल जी इसका लाभ मिल सके. धन्यवाद. बहुत धन्यवाद सर आपका. आज सदन के माध्यम से माननीय रक्षा मंत्री का और सरकार का ध्यान आकर्षित करना चाहता हूं सर, आपके माध्यम से, सदन के माध्यम से. दुर्भाग्यवश पिछले दो सालों से कोरोना महामारी की वजह से देश की हर कुछ प्रभावित हुआ है. उसमें भारत सरकार द्वारा, रक्षा मंत्रालय द्वारा हर साल जो सेना की बहाली होती थी वो भी बंद पड़ा हुआ है सर. और लगभग 1,00,000 जी से अपनी बात रख दीजिए सर. मैं बस जी बात तो ही रख रहा हूं सर. 1,00,000 रिक्तियां भी हैं सेना में बहाल के लिए. देश के विभिन्न राज्यों से जो देश की सेवा करना चाहते हैं जी, उनकी भावना को भी सम्मान करते हुए, और खासतौर पर मेरे प्रदेश जहां बेरोजगारी बड़े पैमाने पर है, या आपका प्रदेश उत्तर प्रदेश है, सर खत्म तो कर दीजिए सर. जल्दी से कर दीजिए ना. खत्म तो कर रहा हूँ सर. हाँ, कह दीजिए. आपका संरक्षण नहीं मिलेगा तो मैं अपनी बात कैसे ना सर. हाँ, तो ये मैं कह रहा था कि रिक्तियां हैं और जरूरत भी है देश की सेवा के लिए. चाहिए या चाहते तो बेरोजगारी दूर होती है इसके माध्यम से. तो बिहार जैसे प्रदेश में जो केवल निर्भरता नौकरी पर है और सेना का बहाली नहीं हो रहा है, तो बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है सर. इसलिए आपके माध्यम से मैं सरकार से, माननीय रक्षा मंत्री से, माननीय प्रधानमंत्री से भी अनुरोध करूंगा कि यथाशीघ्र. सुरेश जी, के सुरेश जी, ऑनरेबल चेयरमैन सर, इंक्रीजिंग थ्रेशोल्ड ऑफ टेम्परेचर इन केरला ड्यू टू क्लाइमेट चेंज एंड अदर फैक्टर्स इज कॉजिंग ए वेरी डेंजरस सिचुएशन. वाटरवेज, रिवर्स, ट्राइब्यूटरीज, कैनाल्स एज वेल एज पॉन्ड्स आर ड्राइंग and groundwater level is depleting rapidly. The water scarcity is causing people to buy canned water at prohibitive rates, and the government flagship programs for delivery to tapped water under Jal Jeevan Mission is not yielding desired results. This scenario is causing a crisis. Manifold consequences and urgent intervention is required from the government
to augment capacity of water sources and in devising comprehensive plan for recharge the generation of rivers and water sources to meet future shortages. Sir, in my parliamentary constituency also facing serious crisis, particularly in Kutna, also very serious drinking water shortage. I would like to request Honorable Minister through you, sir, Jal Shakti Minister through you, sir, to take necessary step for solve this problem. सभा की कार्यवाही 2 बजे तक के लिए स्थगित की जाती है।